ખબરોમાં બન્યા રહેવા માટે બેલ આઇકોન દબાવો અને એબીપી અસ્મિતાને સબસ્ક્રાઇબ કરો। अलीबाग का ये समुद्र तट है और जहाँ पर कुछ देर पहले कुछ मीटर पर ये लहरें थी, अब नजदीक आती दिख रही है। यहाँ पर आप देख सकते कि लहरें अब टकरा रही है समुद्र किनारों को। और ये अंदर अब हम देखेंगे तो पूरा जो समुद्र है, समुद्र में जो तेज हवा है ये अब बहने को शुरुआत हुई है। अब ये जो अलीबाग है वो पूरी तरह से बंद किया गया है। यहाँ पर जो प्रशासन है उन्होंने चेतावनी दी है कि अलीबाग अब पूरी तरह से बंद रहेगा। और यहाँ के जो मछुआरे हैं उन्हें भी कहा गया है कि आप समुद्र में ना जाए, क्योंकि जिस तरह से आप देख सकते हैं कि लहरें ऊंची से ऊंची उड़ रही है। और दूसरी तरफ हमने देखा कि एनडीआरएफ की टीम भी यहाँ पर लगी हुई है कि आपात पूर्व जो परिस्थिति है वो स्थिति को कंट्रोल करने के लिए उसकी पूरी प्लानिंग यहाँ पर की गई है। तकरीबन 20 गांव यहाँ पर है जो समुद्र किनारे के नजदीक है, जहाँ पर लोगों को कहा गया है कि आप यहाँ की सुरक्षित जगह पर चले जाओ। और उसी तरह से हमने देखा कि अब जो स्थिति है वो कुछ देर पहले की स्थिति से अलग है। और 11 से 12 के दरमियान अब ये जो निसर्ग तूफान है वो यहाँ पर अलीबाग में आएगा। और अलीबाग से फिर उत्तर की ओर मुंबई, पालघर और दक्षिण गुजरात की ओर जाएगा। इसलिए आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से यहाँ पर जो बदल आप देख रहे हैं, बारिश भी थोड़ी सी बूंदाबांदी बारिश भी हो रही है, हवा भी थोड़ी सी तेज है। लेकिन 11-12 के बाद थोड़ा सा बदलाव जरूर यहाँ पर देखने मिलेगा, क्योंकि प्रभावित क्षेत्र है अलीबाग, हरिहरेश्वर, श्रीवर्धन। और यहाँ पर पूरी तरह से जो लोग हैं यहाँ रहने वाले, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ घर, यहाँ पर आप लोगों के घर देख सकते हैं जो अब लहरें आकर टकरा रही है, तो ये पानी अब अंदर जाएगा। लेकिन यहाँ के जो लोग हैं वहाँ उन्हें सुरक्षित जगह पर ले जाया गया है। तो पूरी तरह से प्रशासन ने तैयारी की है।